भीम और मोटू दोनों ही खेत में खेलने के लिए आते हैं। दोनों खेलते खेलते देखते कि उन्हें एक पेड़ की जड़ दिखती है। दोनों भागकर उस जड़ को निकालने की कोशिश करती है। बहुत देर खींचने के बाद वो पेड़ की जड़ बाहर निकलती है। दोनों ही देखती है कि उनकी माँ पेड़ों को लगाने के लिए खड्डा खोद रही थी। तभी भीम भी खड्डा खोद रहा था, लेकिन मोटू वहाँ के मिट्टी डालता है। दोनों में झगड़ा होता है। आगे की और जानने से पहले आप इंडिया से हो तो लाइक करो, दूसरे कंट्री से हो तो कमेंट करो। गाइस वो दोनों ही देखते कि उनकी माँ पेड़ों को पानी डालने के लिए बहुत परेशान थी। दोनों को ही एक सुझाव आता है और वो पेड़ को जड़ को पूरा खोखला कर देते हैं। उस पेड़ को जड़ को पंप के पास ले जाते हैं और पंप को लगाते हैं। अपना मोटू उसमें छेद करता है गाइस, और जैसे ही भीम पंप चलाता है उसमें से पानी निकलता है और पानी पूरे खेत में बिखर जाता है। दोनों की माँ बहुत खुश हो जाती है।